हेलो फ्रेंड्स, आइए आज हम बनाते हैं बैगन की पकौड़ी। जिसके लिए देखिए हम बैगन लेंगे और इसे कट कर लेंगे इस तरह से और पानी में भिगा देंगे थोड़ी देर के लिए ताकि काले ना पड़े। और ये देखिए हमें बेसन है, बेसन में नमक, हल्दी, मिर्ची का पाउडर डाल के इसे हम स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। ना हम बिल्कुल पानी ऐसा रखेंगे ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा रखेंगे, ताकि ये आसानी से हमारे बैगन पे कोटेड हो जाए। और धनिया की पत्ती हम काट लेंगे और इस तरह से लपेट लपेट के इसको बैगन को हम इसमें फ्राई कर लेंगे। और ये बेहतरीन सी हमारी इस तरह से देखिए तलेगी हमारी पकौड़ी, बेहतरीन सी हमारी बैगन की पकौड़ी तैयार होगी। मेरा फुल वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पे जाइए और मेरे चैनल अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो